यार अगर आप पाकिस्तान के किसी भी सिटी में रहते हो और बारिश हो रही है तो ये टिप ज़रूर अपने माइंड में रख लो कि गाड़ी में गुजर रहे हो या बाइक पे जा रहे हो और कोई साइड पे खड़ा हो या वो भी साथ आपके ट्रैवल कर रहा हो, लाइक आप गाड़ी में और साथ कोई बाइक पे जा रहा है, तो मेक श्योर कि जैसे अभी रोड पे सारा पानी खड़ा हुआ है ना, तो बहुत आहिस्ता आहिस्ता गाड़ी चलाओ ताकि जो आपके साथ बाइक पर बंदा जा रहा है या कोई बंदा खड़ा हुआ है साइड पे फुटपाथ पे तो उसके कपड़े वगैरह गीले ना हो, क्योंकि आजकल गाड़ियाँ इतनी स्पीड में गुजर जाती हैं कि अगले बंदा बेचारा ना कहीं जा रहा होता है तो वहाँ जाने का भी नहीं रहता और ना ही घर जाने का रहता है बेचारा। तो फिर इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखना ताकि लोगों की आपको दुआ लगे ना कि बददुआ।